तो अभी कुछ दिन पहले मेरी गर्लफ्रेंड का जन्मदिन था, तो मैं उसको बिना बताए उसको जन्मदिन विश करने गया और वहाँ पर मेरा ब्रेकअप हो गया। तो मैंने उसी सीन को कवर करके कुछ लाइनों में आप लोगों के सामने पेश करने की कोशिश की है। संभालिएगा कि उसी का दिया हुआ वो पैसों से भरा टिफिन जा रहा था। दरअसल 10 दिन बाद उसका जन्मदिन आ रहा था। कि उसी का दिया हुआ वो पैसों से भरा टिफिन जा रहा था। दरअसल 10 दिन बाद उसका जन्मदिन आ रहा था। काफी जिद्दोजहद के बाद मन लगा लिया था मैंने, उसको पसंद आने वाला गिफ्ट ऑनलाइन मंगा लिया था मैंने। उसके शहर को जाने वाली ट्रेन पे एक दिन पहले ही चढ़ रहा था मैं। मिलकर बेस्टी से उसकी प्लानिंग करूंगा इस सोच में आगे बढ़ रहा था मैं। अंधेरा हो गया पर अपनी आंखों के आगे रात नहीं करी मैंने। सीधा मिलकर सरप्राइज दूंगा उसे, इसलिए पूरी रास्ते उससे बात नहीं करी मैंने। जिसका हर एक मिनट एक घंटे में बीता वो सफर गुजर चुका था। उसके शहर का स्टेशन आते ही मैं नीचे उतर चुका था। दिल में कुछ शरारत भरी फैंटेसी और हाथों में गुलाब का फूल लिए आगे चल लिया मैं। एक्साइटमेंट इतना कि उसकी बेस्टी को कॉल किए बिना ही निकल लिया मैं। हाय क्या गजब सी हवा थी उसके शहर में, क्या गजब सी महक बहती थी, क्या गजब सी महक थी उसके शहर में, क्या गजब सी हवा बहती थी। आखिर मैं वहां पहुंच ही गया जहां वो रूम लेकर रहती थी। जो पहले ही अरमानों से भरा पड़ा था वो दिल और बड़ा हो गया। मैंने डोरबेल बजाई और प्रपोज करने की स्टाइल में खड़ा हो गया। जो पहले ही अरमानों से भरा पड़ा था वो दिल और बड़ा हो गया। मैंने डोरबेल बजाई और प्रपोज करने की स्टाइल में खड़ा हो गया। खोलेगी दरवाजा और देखेगी मेरी आंखों में और खोने लगेगी वो। खुश तो इतना होगी कि देखकर मुझे रोने लगेगी वो। एकदम से दरवाजा खोला मोहतरमा ने, पर देखकर मुझे शांत हो गई वो। न जाने कौन सी चिंता में थी, न जाने कौन सी सोच में खो गई वो। जिसे देखकर खुश होना चाहिए था वो चिल्लाने लगी मुझ पर। जब बात मेरे समझाने पर ना रुकी तो झुंझलाने लगी मुझ पर। हया से रहित बेशर्मी में लिपटे वो मुझे ताने दे रही थी। अरे दिल तो छोड़ो जनाब वो कमरे तक न जाने दे रही थी। फिर जो मेरे साथ आगे हुआ वो बताकर मैं तुमको दर्द नहीं देना चाहता। बस इतना समझ लो मैं अपने प्यार को बेवफा नहीं कहना चाहता। इतना सुन लो दिल से रोया, आंखों से गिरे खारे पानी को मैं पीकर आया हूँ। और जिसे सुनकर तुम रो दोगे शायद मैं उसको जी कर आया हूँ।